أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد صدق الله مولانا العظيم محترم سامعین یہ سورت قاف کا دوسرا رکوع اس کے اندر 16 نمبر آیت سے لے کر 28 نمبر آیت تک یہ رکوع ہے جس کا ترجمہ اور خلاصہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ بے شک پیدا کیا ہم نے انسان کو وَنَعْلَمْ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ اور جانتے ہیں ہم جو وسوسے ڈالتا ہے اس کے اندر نفس اس کا میں ایک تھوڑی سی گویا کہ سوال پڑھ سکتا ہے بلکہ لوگوں نے مجھ سے پوچھا بھی ہے اس کے جواب کے حوالے سے بات کر دوں خلقنا خلق نل ولقد خلق نل انسان یہ خلق نہ جمع کا صیغہ ہم نے پیدا کیا اللہ تو ایک ہے جمع کا صیغہ کیوں آیا یہ سوال ہے میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہوں گے ونعلم اور جانتے ہیں ہم بھی نعلم بھی جمع متکلم کا صیغہ ہے تو یہ اللہ تعالیٰ ایک ہے آگے ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم اس کو قریب ہیں رگ حیات سے تو یہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے جمع کا صیغہ کیوں استعمال کرتا ہے یہ ایک سوال کیا جاتا ہے ہونا چاہیے اچھی بات ہے اس کو سمجھنا بھی چاہیے اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی تخلیق کا کام اپنے کارکنان قضاء و قدر کسی نے بڑی اچھی معنی کی ہے ملائک کی کہ ملائک معنی کارکنان والنٹیر اللہ کے رضا کار وہ کارکن تو خلقنا الانسان ہم نے پیدا کیا انسان کو اب آپ سائنسی لحاظ سے انسان کی تخلیق پر غور کریں تو کئی عوامل اس کے اندر کار فرما نظر آئیں گے آپ کو تو وہ اللہ تعالیٰ کی ایک اپنی ترتیب ہے انا خلقناکم من ذکر و انثا ہم نے تمہیں پیدا کیا مذکر اور مؤنث سے پھر اس کے بعد جو مرحلہ آتا ہے ماں کے پیٹ میں بچے کے پرورش پانے کا اس کے بعد میں ولادت کے بعد میں اس کی سنبھالنے کا تربیت کا پرورش کا اس کے اندر کئی عوامل شامل ہوتے ہیں ان کو اللہ نے یعنی یہ اللہ کا کمال ہے کہ ان کو بھی شمار کیا ہے جمع کا صیغہ لا کر سب کے لیے فرمایا کہ انسان کے تخلیق میں میں نے کن کن سے کام لیا کتنے عوامل سے کام لیا ان کا ذکر کیا اللہ نے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ایک قدردانی کی ہے ان چیزوں کی جو اس کے ساتھ ملائک کے شکل میں یا کسی اور شکل میں ڈیوٹی دیتے ہیں ان کو بھی اللہ نے گویا شمار کیا ہے وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ ہم جانتے ہیں اب جانتے ہیں میں بھی اللہ نے صیغہ جمع کا لگایا کیوں لگایا آگے آتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم قریب ہیں اس کے جو اس کی رگ حیات ہے سانس لینے کی نبض ہے اس سے بھی زیادہ ہم اس کو قریب ہیں یہ بھی جمع کا صیغہ اب یہ جمع کیوں رب تعالیٰ فرمائے اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدِ وسوسے ڈالنے والے اور ہم اس کو قریب ہیں اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ تَلَقَّى الْقَى تَلَقَّى مانا آمنے سامنے بیٹھنا ایک دوسرے کو یعنی دیکھنا ایک دوسرے کے ساتھ مواجہت میں ترتیب کے ساتھ بیٹھنا یہ بات اشارہ ہے کہ ہر انسان کے اندر
गोया के दो फरिश्ते अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने बिठा रखे हैं, एक दाएं एक बाएं। ये उनकी बात है इज़ तलक्कल मुतलक्या, वो इंसान के ऊपर मुस्तकिल किस्म की एक मशीन है जो उसको मैं उसको अल्लाह ने मलाइक तो नहीं कहा लेकिन मलाइक हैं, वो दूसरी जगह कुरान में आया है कि ये मलाइक हैं जो उसके ऊपर ड्यूटी दे रहे हैं कि ये सोचता क्या है। नलम्मा तो वसविस, इंसान के दिल में जो सोच है उसकी भी फ़ोटो निकल आती है, उसको भी वो मलाइक चेक करते हैं कि अभी ये सोचता है कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं किसी के साथ क्या करूँगा, किसी के साथ क्या करूँगा। ये सारी बातें यतलक्कल मुतलक्कियान जो दाएं बाएं बैठे हुए हैं, आमने सामने बैठे हुए हैं, वो चेक कर रहे हैं। अनिल यमीन व अनिल शिमाल, यमीन माना दाएं, शिमाल माना बाएं, कईद वो बैठे हुए हैं। अब आप उनको आज के ज़माने में एक खामखा समझने के लिए मैं माना कर दूं कि कैमराएं भी कह सकते हो, ऑटोमेटिक कैमरा हैं गोया कि ये मलाइक ऑटोमेटिक कैमराओं की ड्यूटी दे रहे हैं। कैमरा से भी कोई चीज़ मख्फी रह जाती होगी, मलाइक से नहीं रहती। माना वो जो सोच है ना, वो जो कैमरा है वो जिस्म का तो फ़ोटो ले लेगी लेकिन उसके अंदर जो सोच है उसका फ़ोटो नहीं ले सकती। तो मलाइक जो है ना उसके अंदर की सोच को भी, नलम्मा तो वसवस, जो वसवसा करता है दिल में कि किसका खाना ख़राब करना है, किसको आगे लाना है, किसको पीछे हटाना है, इन वसवसों को भी मेरे जो यतलक्कल मुतलक्कियान आमने सामने बैठे हुए फरिश्ते हैं वो चेक कर रहे हैं। मुझसे ये बच नहीं सकता, मुझसे ये छुप नहीं सकता। अल्लाह ताला अपने कुदरत की गिरफ्त और कुदरत की यानी बुलंदी आपको समझा रहा है। मा यल्फज, ये तो हुआ कि अंदर की सोचें। रब ताला फरमाते मा यल्फज मिन कौलिन इल्ला लदैह रकीबुन अतीद, ये बंदा कोई एक लफ्ज़ भी अपने ज़ुबान से मुंह से नहीं निकालता, इल्ला लदैह रकीबुन अतीद, लेकिन अल्लाह के नज़द अल्लाह के पास वो रकीबुन अतीद तैयार चौकीदार है, निगरान है। तो ये तैयार निगरान माना ये लफ्ज़ ख़ुद क़यामत में इस बंदे के ऊपर अल्लाह के पास शाहिदी देखा कि मुझे इसने इस तरह बोला था कि फ़लाँ को कत्ल करना है, फ़लाँ का ऊपर डाका मारना है, फ़लाँ बात करनी है, या अल्फाज जिस मौजू के भी इंसान ने बोले हों वो गोया टेप रिकॉर्ड हो गए अल्लाह के पास। वो टेप रिकॉर्ड एक निगरान शाहिद भी है। तो उसको अल्लाह ताला ने रकीबुन अतीद के हवाले से बताया कि ये अल्फाज, इसके बयान, इसके कौल, इसके अकवाल, ये निगरान है इसके ऊपर, तैयार करदा चीज़ है इसकी जो इसके ऊपर क़यामत में मेरे पास अगर ये इनकार करेगा कि ये मैंने काम नहीं किया था तो यकदम हम कहेंगे इसके ज़ुबान बंद करो, फिर इसके जिस्म के अज़ा शायदी देने लगेंगे कि मैंने किसकी दीवार फला दी है, मैंने किसका खाना ख़राब किया है, सारी फिल्म खुल जाएगी। तो इंसान हमसे कहीं भी छुप नहीं सकता। वह नुफ़िख़ फ़िसू वजात सकरतुल मौत बिलहक, याद रखो वो मौत की सकरात भी आएगी, वो भी हक है। ज़ालिक मा कुंत मिन हो तहीद, ये मौत के सकरात जिससे तू किनारे में रहता था कि मैं मौत से बच जाऊं, मौत मेरे पास ना आए, वो भी आएगी, वो भी तुझे यानी पकड़ेगी। वह नुफ़िख़ फ़िस्सूर, ये तो पहली बात हुई सकरतुल मौत इनफरादी मौत की। वह नुफ़िख़ फ़िस्सूर, एक वक्त वो भी आएगा कि तू तारा बजेगा और बड़ी यानी सूर फूंकी जाएगी। ज़ालिक यौमुल वईद, जिस दिन का, जिस घड़ी का हम तुमको इंतबाह दे रहे हैं वो भी आ जाएगा, यानी क़यामत का दिन भी आ जाएगा। वजात कुल्लु नफ्सिन माहा साएकुम व शहीद, जब क़यामत आएगी तो हर शख्स अल्लाह के पास पेश होगा, आएगा। माहा साएकुम व शहीद, उसके साथ एक साएकुम व शहीद हंकाल कर
ले आने वाला, लाने वाला, चलाने वाला भी होगा। वह शहीद और उसके आमाले हयात पर, ज़िंदगी के बातों पर गवाह भी होगा। तो जो उसको मिसाल जानवर को एक आदमी रस्सा डालकर आगे जाता है, ले खींच कर ले जाता है, तो वो सायक कहा जाएगा। शहीद माना शायद माना सायक इंसान के लिए कौन होगा। अब ये बात सायक के हवाले से जो इंसान के अंदर वक़ैज़ना लहुम कुरना, कुरान पाक में आता है, हमने इनके साथ साथी बनाए हैं इनके हम नशीनों को, जो वो कौन होते हैं, एक रहमानी भी होते हैं एक शैतानी भी होते हैं। शैतानी किस्म के साथी इसके, रहमानी किस्म के साथी जो गवाही देंगे इसके ऊपर कि ये अच्छा आदमी था या बुरा आदमी था, उन ये दो इसके साथ इकट्ठे होंगे। वो इंसान का एक तबई हिस्सा है गोया कि, वो जुदा तशख्स उनको नहीं है, लेकिन एक कुव्वत हैं जो एक सायक की शक्ल में है, एक निगरान की शक्ल में है। लकद कुंत फी गफलत मिन हाजा, और तू इस सारी रुईदाद से, हमारी गिरफ्त से, हमारे इंतज़ाम से तू गफलत में था कि खुदा हमें नहीं पकड़ सकेगा, अल्लाह की पकड़ कैसे होगी हमको, तुझे इस सारी रुईदाद से यानी बेखबरी थी, जानता नहीं था। फकशफना अनक गिताक, हमने तेरे पर्दे खोल दिए, आंखें तेरी खोल दी। फबसरु कल यौम हदीद, आज तेरी नज़र बड़ी तेज़ हो गई। सब वो बातें जो कुरान ने तुम्हें कही थी वो आज खुलकर तेरे सामने आ गई। तू देख रहा है कि मैंने जो करतूत किए थे वो आज मेरे आज़ा, मेरे जिस्म के सारे हिस्से मुझ पर गवाह बन गए हैं, और आज फिर तेरी नज़र तेज़ हो जाएगी। कल मैंने कुरान को जवाब नहीं दिया था और मैंने कहा था अगर हुआ भी सही तो मेरा मुर्शिद छुड़ा लेगा मुझे, तो तुमने ऐसे कहा था, लेकिन आज लाओ किसी शरीक को, लाओ किसी अल्लाह के बराबर जो तुमने अपने यानी शफात करने वाले तसव्वुर किए थे या मशहूर किए थे कि ये मेरी शफात करेंगे, ले आओ मैदान में पता लगे। वकाल करीन हूँ, वही बात आ गई कि वकैद नाल हम कुराना, हमने हर एक के साथ कुराना जमा है करीन का, करीन की माना है साथी, हमने सबको साथी दे दिए हैं। अब साथी अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। अब ये जो मस्ती करेगा तो उसका शायद काल करीन हो, उसका साथी शायद कहेगा हाजा मा लदय अतीद, अल्लाह को कहेगा ये है जिसको मैंने ऐसे ही तैयार किया था, मैंने हर किस्म की बदमाशी इसको सिखाई थी और ये लुच्चा लफंगा बन गया था, तेरे अहकाम पर नहीं चलता था, मैं इसका गोया के गाइडेंस था और इसको अब मैं लाया हूँ, गोया के इसके साथ में आया हूँ। अल्लाह ताला अजीब जवाब देता है, रब ताला फरमाए अलकियाफ़ी जहन्नम कुल्ल कफ़ार अनीद, इन दोनों को जहन्नम में डालो, जो इसको गुमराह करता रहा ज़िंदगी में बुरे मशवरे दे करके, बुरी बातें समझा करके, और ये उसके कहे पर चलता था, दोनों को अलकिया डालो जहन्नम में कुल्ल कफ़ार अनीद, जो ये सारे ऐसे मुनकर हैं, कफ़ार माना मुनकर हैं और इनाद रखने वाले हैं, हक से इनाद रखने वाले हैं, तसब रखने वाले हैं, ज़िद रखने वाले हैं और टक्कर खाने वाले हैं कुरान से या सच्चाई से, इनको जहन्नम में डालो। मन्ना इलिल खैर मोतदिन मुरीब, ये रोकने वाले थे भलाई के कामों से और ज़्यादती करने वाले थे, धोखेबाज थे। अल्लज़ी जालम अल्लाह इलाहन आखर, अल्लाह ताला इनका जुर्म क्या है, तूने इनको जहन्नम में डालने तक की बात बता दी, अब जुर्म भी बताओ। कुरान कहता है अल्लज़ी जालम अल्लाह इलाहन आखर, ये वो लोग हैं लुच्चे जिन्होंने मेरे साथ औरों को शरीक बनाया था कि वो भी इनके खुदा हैं, वो खुदा यहाँ तो अब इनके पास करीब में है ही नहीं, पुकार के दिखाएं, तलाश करके दिखाएं, इन्होंने मेरे साथ शिर्क किया था, अब वो शिर्क करने की यानी पादाश में इनको सजा में
भेजा जा रहा है, फ़अल क़िया फ़िल अज़ाब शदीद, इन दोनों को भेजो डालो सख्त अजाब के अंदर। काल करीन हो, अब उसका साथी शैतान जो है वो अल्लाह को दरख्वास्त करेगा, रब्बना मात गए तो, हे मेरे रब, मैंने इसको सरकश नहीं बनाया था, मैं बात करने वाला था, मशवरा देने वाला था, राह दिखाने वाला था, वलाकिन कानफी जलाल बईद, ये खुद गुमराही, दूर की गुमराही में था पहले ही, मैंने तो खाली इशारा दिया था, मैंने तो बात की थी, लेकिन ये मुझसे पहले ही ऐसे गंद के लिए खुद अज़ खुद तैयार था कि ये काम करना चाहिए, सो इसको सजा दो, मुझे सजा न दो। सो ये चीज़ नहीं है, अल्लाह कहेगा कि तुम दोनों बराबर के शरीक हो। काल ला तख्तसिमु लदैया, रब ताला अब उन दोनों को, अब ये थोड़ा एक साइंसी और फलसफी मसला है, बात चल रही है इंसान की और उसके करीन शैतान की, जो तागूत भी है सरकश भी है उसकी बात चल रही है, माना दो पर्सनैलिटियाँ हैं, लेकिन ये दो पर्सनैलिटियाँ नहीं हैं, ये एक ही हैं, माना उसकी सोचें, इंसान की सोचें, इंसान का ख्याल। अब एक इल्म हमने नबी की मार्फत भेजा, वो इंसान को मिला और उसने खामखा उसके साथ मुकाबले में आकर के उसको गलत कहा, उसकी मुखालफत की, तो अब इसके अंदर दो बातें हो गई, अगर मानता तो ये फरमा बरदार होता, जन्नत मिलती, ना फरमान हुआ तो अब जहन्नम मिलेगा। तो ये इंसान की तबीयत के जो हैं हिस्से हैं, वो इंसान का एक तबीयत का हिस्सा शर भी है, एक खैर भी है, एक रहमानी तबीयत का भी है, एक शैतानी तबीयत का हिस्सा है, ये तबाह के सारे हिस्से हैं। अब उन सोचों को जो इंसान ज़िंदगी में खुद ही सोचता है, ये काम करूं या ना करूं, ये अच्छा है ये बुरा है, खुद सोचता है, लेकिन उसका अकल जो है दोनों पहलुओं से सोचने वाला, उनकी बात कुरान यहाँ कर रहा है। ये लतीफ़ बातें हैं जो साइंस के हवाले से लोग ज़्यादा माहिर हैं वो समझ सकते हैं कि एक शख्स है जिसके अंदर ये दोनों पहलू हैं। ला तख्तसिमु लदैया, रब ताला फरमाएगा अब झगड़ा नहीं करो, वक़द कद्दम तो इलैकुम बिल वईद, मैंने तुम्हें पहले ही कह दिया था कि ये करोगे तो जूते खाओगे, ये करोगे तो जन्नत मिलेगी, मैंने सब कुछ बता दिया था, अब तुम बहस क्यों कर रहे हो, तुमने मेरे कहे पर नहीं गौर किया और उसके मुताबिक ज़िंदगी को नहीं ढाला, तो अब जो कुछ उसकी पादाश में तैयार किया हुआ है हिसाब, वो तुम भुगत लो।